अपना नाम एक तनु बताने वाले कपटी मुनि ने राजा प्रताप भानु का विश्वास जीतने के लिए उसे तप की महिमा बताई, जिसके प्रताप से ब्रह्मा जगत की सृष्टि करते हैं और विष्णु उसका पालन करते हैं। कर्म धर्म की कथाएं कहकर वो वैराग्य और ज्ञान का निरूपण करने लगा। ये सुनकर जब राजा प्रताप भानु पूर्ण रूप से उसके प्रभाव में आ गया और उसे अपना नाम बताने को हुआ, तो कपटी मुनि एक तनु ने कहा, हे राजन, मैं तुमको जानता हूं। अभी तक अपने विषय में तुम्हारा कुछ न बताना मुझे अच्छा लगा। ऐसी नीति है कि राजा लोग जहां तहां अपना नाम नहीं बताते। तुम महाराज सत्यकेतु के पुत्र प्रताप भानु हो। तुम्हारा स्वाभाविक सीधापन, साधु संतों में निष्ठा और नीति में निपुणता देखकर मेरे मन में तुम्हारे प्रति ममता जगी है। अतः तुम मुझसे जो चाहो मांग सकते हो। राजा प्रताप भानु ने मुनि को प्रसन्न जानकर अपनी ओर से ये दुर्लभ वर मांगा कि उसके शरीर को वृद्धावस्था, मृत्यु और दुख नहीं व्यापे। उसे युद्ध में कोई नहीं जीत सके और वो इस पृथ्वी पर 100 कल्प तक निष्कंटक राज्य करता रहे। तपस्वी ने कहा, ऐसा ही होगा। केवल ब्राह्मण कुल छोड़कर काम भी तुम्हारे सामने झुकेगा। सुनु महिष असी नीति, जहाँ तह नाम न कहहि नृप। मोहि तो ही परति प्रीति, सोई चतुरता विचारी तव। नाम तुम्हारे प्रताप दिनेसा, सत्यकेतु तव पिता नरेसा। गुर प्रसाद सब जानिय राजा, कहिय न आपन जानी अकाजा। देखी तात तव सहज सुधाई, प्रीति प्रतीति नीति निपुनाई। उपजी परी ममता मन मोरे, कहूँ कथा निज पूछे तोरे। अब प्रसन्न मैं संशय नाही, मागु जो भूप भाव मन माही। सुनी सुबचन भूपति हर्षाना, गही पद विनय कीन्ही विधि नाना। कृपा सिंधु मुनि दर्शन तोरे, चारि पदारथ कर तल मोरे। प्रभु ही तथापि प्रसन्न बिलोकी, मागी अगम बर हो अशोकी। जरा मरण दुख रहित तनु, समर जीते जनिको। एक छत्र रिपुहीन मही, राज कलप सत हो। कहता पसनृप ऐसे ही हो, कारण एक कठिन सुन सो। कालौ तुअ पद नाहि सीसा, एक विप्रकुल छाड़ी महिषा। तप बल
विप्र सदा बरियारा, तिन्ह के कोप न को रखवारा। जो विप्रन बस करहु नरेसा, तो तू अबस विधि विष्णु महेसा। चलन ब्रह्म कुल सन बरि आई, सत्य कहूँ दो भुजा उठाई। विप्र श्राप बिनु सुनु महिपाला, तोर नास नहीं कवने हूँ काला। हर्षे उराऊ बचन सुनितासु, नाथ न होई मोर अब नासु। तब प्रसाद प्रभु कृपा निधाना, मो कहूँ सर्व काल कल्याणा। एवमस्तु कहि कपट मुनि, बोला कुटिल बहोरी। मिलब हमार भुलाब निज, कहहु त हमहि न खोरी। ताते मैं तो ही बर जाऊं राजा, कहीं कथा तब परम अकाजा। छठे श्रवण यह परत कहानी, नास तुम्हार सत्य मम बानी। यह प्रगटे अथवा द्विज श्रापा, नास तोर सुनु भानु प्रतापा। आन उपाय निधन तव नाही, जो हरिहर को पहि मन माही। सत्यनाथ पद गहिन पभाखा, द्विज गुर कोप कहु को राखा। राखई गुर जो कोप विधाता, गुर विरोध नहीं को जग त्राता। जौन चलब हम कहे तुम्हारे, हो नास नहीं सोच हमारे। एक ही डर डरपत मन मोरा, प्रभु महिदेव श्राप अति घोरा। मैं आउब सोई बेशुधरी, पहचाने हूँ तब मोही। जब एकांत बुलाई सब, कथा सुनाऊं तो ही।
काल के तु निश्चर तह आवा, जेहि सूकर होई नृप ही भुलावा। परम मित्र तापस नृप केरा, जानई सो अति कपट घनेरा। तेहि के सत सुत अरु 10 भाई, खल अति अजय देव दुखदाई। प्रथम ही भूप समर सब मारे, विप्र संत सुर देखी दुखारे। तेहि खल पाछिल बयरु संभारा, तापस नृप मिली मंत्र विचारा। जेहि रिपु क्षय सोई रचनि उपाऊ, भावी बस न जान कछुराऊ। रिपु तेजसी अकेल अपि, लघु करि गनियन ताहु। अजहु देत दुख रवि शशि, सिर अवशेषित राहु। तापस नृप निज सखहि निहारी, हर्षि मिलेउ उठी भयउ सुखारी। मित्र ही कही सब कथा सुनाई, जातु धान बोला सुख पाई। अब साधेउ रिपु सुनहु नरेसा, जाऊं तुम कीन मोर उपदेसा। परिहरि सोच रहु तुम सोई, बिनु औषध व्याधि विधि खोई। कुल समेत रिपु मूल बहाई, चौथे दिवस मिलब में आई। तापस नृप ही बहुत परितोषी, चला महा कपटी अति रोषी। भानु प्रताप ही बाजी समेता, पहुँचाए सी छन माझ निकेता। नृप ही नारी पही शयन कराई, हय गृह बांधे सी बाजी बनाई। राजा के उपरोहित ही हरि ले गयु बहोरी। ले राखेसी गिरि खोह महु, माया करी मति भोरी। आप बिरची उपरोहित रूपा,
परे उजाई तेहि से अनुपा। जागे नृप अन भय बिहाना, देखी भवन अति अचरजुमाना। मुनि महिमा मन महु अनुमानी, उठे गवहीं जेहि जान नरानी। कानन गयउ बाजी चढ़िते ही, पुर नर नारी न जाने उकेहि। गए जाम जुग भूपति आवा, घर घर उत्सव बाज बधावा। उपरोहित ही देख जब राजा, चकित बिलोक सुमेरी सोई काजा। जुग समनृपहि गए दिन तीनी, कपटी मुनि पद रहमति लीनी। समय जानी उपरोहित आवा, नृपहि मते सब कही समुझावा। नृप हर्षेउ पहिचानी गुरु, भ्रम बस रहा न चेत। बरे तुरत सत सहस बर, विप्र कुटुंब समेत। उपरोहित जेवनार बनाई, झरस चारि विधि जस श्रुति गाई। माया में तहि कीन्ही रसोई, व्यंजन बहुगन सकई न कोई। एहा मृगन कर आमिष रांधा, तेहि महु विप्र मासु खल साधा। भोजन कहूँ सब विप्र बोलाए, पद पखारी सादर बैठाए। एहा परुसन जब ही लाग महिपाला, भय आकाश बानी तेहि काला। विप्र वृंद उठि उठि गृह जाहु, है बड़ी हानि अन्न जन खाहु। एहा भयउ रसोई भूसुर मासु, सब द्विज उठे मानि विश्वासु। भूप विकल मति मोह भुलानी, भावी बस न आव मुख बानी। बोले विप्र सकोप तब, नहीं कछु कीन्ह विचार। जाय निशाचर हो नृप, मूढ़ सहित परिवार।
बोलाई, घाले लिए सहित समुदायी। ईश्वर राखा धर्म हमारा, जय हंसिते समेत परिवारा। संवत मध्य नाश तब हो, जलदाता न रही कुल को। नृप सुनि शाप विकल अति त्रासा, भय बहोरी पर गिरा आकाशा। विप्रहु श्राप विचारी न दीन्हा, नहीं अपराध भूप कछु कीन्हा। चकित विप्र सब सुनी नभ बानी, भूप गयऊ जहाँ भोजन खानी। कहन असन नहीं विप्र सुवारा, फिरे उराओ मन सोच अपारा। सब प्रसंग महिसुरन सुनाई, त्रसित परेउ अवनी अकुलाई। भूपति भावी मिटई नहीं, यद्यपि न दूषण तोर। किए अन्यथा होई नहीं, विप्र श्राप अति घोर। अस कही सब मही देव सिधाए, समाचार पुरलोगन पाए। सोचहि दूषण दैवहि देहि, विरचत हंस काग किय जेहि। उपरोहित ही भवन पहुँचाई, असुर ताप सही खबर जनाई। तेहि खल जहाँ तहाँ पत्र पठाए, सजी सजी सेन भूप सब धाये। घेरनि नगर निशान बजाई, विविध भांति नित होई लड़ाई। जूझे सकल सुभट करी करनी, बंधु समेत परेउ नृप धरनी। सत्य केतु कुल को नहीं बाचा, विप्र श्राप किमि होई असाचा। रिपुजिति सब नृप नगर बसाई, निजपुर गवने जय जसु पाई।